अस्सलामुअलैकुम टू ऑल व्यूवर्स। मैं आज मौजूद हूँ जीएफएस बिल्डर्स एंड डेवलपर्स और ब्लाक का प्रोजेक्ट जीएफएस गोल्ड मॉल की कंस्ट्रक्शन साइट लोकेशन पर। जीएफएस गोल्ड मॉल का डिगिंग काम स्टार्ट हो चुका है। तो अगर आप भी जीएफएस गोल्ड मॉल में अपनी दुकान ग्राउंड फ्लोर पे और 9 फ्लोर पे डिस्काउंटेड रेट्स पे हासिल करना चाहते हैं, आप देख सकते हैं डिगिंग का काम स्टार्ट हो चुका है। डिस्काउंटेड रेट पे दुकान हासिल करने के लिए ऑथराइज्ड डीलर क्वालिटी रियल्टर से राब्ता करें।